फ्रेंड ये हुंडई का क्रेटा कस्टमर कंप्लेन है फ्रंट एलएस साइड व्हील नॉइज। अभी जाके रोड में जाते हैं, टेस्ट करते हैं, देखते क्या नॉइज आ रहा है कि नहीं। अभी निकलते हैं इधर से, अभी वर्कशॉप में है, हमें निकलते हैं, देखते क्या होता है। अभी फ्रेंड हॉर्म्स के ऊपर कूदाता हूँ, एक साउंड आ रहा है, किच किच करके आ रहा है। अभी आगे का हॉर्म्स है, उधर दिखते हैं। देखो एक साउंड आ रहा है लेफ्ट साइड में। अभी रफ रोड में जाता है मैं। फ्रेंड नॉइज़ को जो आएगा ना, वो नॉइज़ को मैं ज़्यादा टाइम थोड़ा वीडियो में रखेगा, जैसे नॉइज़ पकड़ में आएगा नेक्स्ट टाइम। अभी रफ रोड में हम रफ रोड में है, लेकिन थोड़ा नॉइज कम पता चल रहा है। हॉर्म्स का ऊपर बराबर मालूम पड़ता है नॉइज जो है। अभी हॉर्म्स के ऊपर फिर आए हैं हम लोग ने। अभी सुनो, हॉर्म्स का ऊपर में लेगा स्लो में। अभी पता नहीं चला, अब बड़ा वाला हॉर्म्स में लेता हूँ मैं। अभी फिर लेकिन फ्रेंड इसमें है ना, सकअप का नॉइज है, कन्फर्म है। फिर खोल के देखते हैं वर्कशॉप में जाके। अभी देखो, ये देखो, ये जो किक किक एक साउंड आ रहा है, चिचिक, ये सुनो। अभी अभी आया ये साउंड है, ये सकअप का ही साउंड है लग रहा है मेरे को। खोलने के बाद पता चलेगा। अभी देखो, ये साउंड है सकअप का। चलो फिर खोल के देखते हैं क्या हुआ है। फ्रेंड्स कस्टमर कंप्लेन है, वो एक व्हीकल है हुंडई क्रेटा। कस्टमर कंप्लेन है, उसका फ्रंट एलएस साइड से नॉइज़ है। मैं रोड टेस्ट में गया था और रोड टेस्ट में चेक किया, नॉइज़ है फ्रंट साइड में। तो फिर मेरे को डाउट हुआ सकअप ख़राब है करके। फिर मैं सकअप खोला, देखो क्या हालत है सकअप का। ये देखो ऑयल लीकेज तो था। फिर मैं खोल के देखा, देखो सकअप में पूरा प्रेस करके लिया। अभी देखो सकअप में छोड़ेगा तो क्या हो रहा है, ये ऊपर ही नहीं आ रहा है। यानी कि मेरा जो डाउट था वो पप्पा निकला। रोड टेस्ट में मैं पहले गया था, नॉइज़ आ रहा था फ्रंट साइड या लेफ्ट साइड में। मेरे को नॉइज़ जो है सकअप का नॉइज़ मेरे को सुनाई दे रहा था। तो मैंने इसको आके खोल के देखा तो ये इधर से ये प्रॉब्लम है, वीक है पूरा, यानी ख़राब है पूरा। चेंज करना पड़ेगा। हुंडई व्हीकल है, हुंडई क्रेटा।